ये सैमसंग का A30s है। इसका बैटरी खराब हो गया, बैकअप नहीं दे रहा है, तो इसको अभी करते हैं चेंज। और बैटरी के साथ साथ इसका डिस्प्ले का कांच भी टूटा हुआ था ऊपर वाला, तो भैया बोले इसको भी बदलना है, तो ये निकाल लिए हैं, इसको भी चेंज कर रहे हैं। ये ग्लास कटिंग करने के बाद इसका डिस्प्ले ऑन हो रहा है। इसको चेक करके फाइनली फिर ग्लास को मशीन में डालना है। पुराना वाला बैटरी रिप्लेस करके नया डाल दिए हैं और ये डिस्प्ले मशीन से पंच होके आ गया है। ये डिस्प्ले पेस्ट हो गया है, बैटरी चेंज हो गया है, अभी नट लगाना बाकी है। ये ऑन हो रहा है, तो ये फाइनल है। देख पा रहे होंगे अच्छे से रबर वबर लग गया है, 3-4 घंटा रबर रहेगा। और ये भैया का फ़ोन है, भैया बनवा लिए हैं। कैसा लगा भैया? अच्छा है ना?